कारण से होती भावर ठाकुर भाषार ठाकुर कलमर ठाकुर कविता ठाकुर गल्पर ठाकुर सबुठ बड़े महाभावर ठाकुर कारण ये बड़दाण्ड में आज सतटी महासमुद्र सृष्टि से हूँ भावर समुद्र भक्तिर समुद्र जनतार समुद्र एवं पछरे बड़ समुद्र महोदी पछरे अच्छा एही लोक नहांती केवल सेवक मान छड़ा जो थे ठाकुर कही नाहं किष्टाने वैकुंठे जोगिनां हृदय नच मदभक्त जत्र गायंती तत्र तिष्ठामि नारदः से होती भावर ठाकुर केवल भक्तिर भाषा को ही से चिन्हती आम जानुचे ये बड़ बड़ चकाटा नयन तांकर पाद न थाई से पद्मपाद कान न थाई से नादकर्ण बाहू न थाई से महाबाहू से बलियार भुज समस्त को आपणापणरे स्नेहरे ममतारे से कुंडाई धरती दुईटी चकाट आखि तांकर डाहाण आखि सूर्य एवं बामनेत्र तांकर चंद्र एवं से सूर्य चंद्र नयन नहीं चका चका आखि नहीं से समस्त को देखती तांको आखिरे पलक नहीं काले पलक पड़गले क्यों दुखी जनर दुख से देखिपारेनी क्योंकि आर्तत्राण तारण करें से अपलक नेत्र कि दिवा कि रात्र जुग जुग धरी शताब्दी शताब्दी धरी सहस्र सहस्र वर्ष धरी आखि उन्मुक्त अच्छी जिते बड़े आम बड़ देवल को जाऊ टिके कैबल्य कण का चाहूँ आमर कानी पणत कानी को पतई दे आम कौन किसी मगू जगबंधु केवे तुमको किसी मागिचु हे नीलांजन केवल से करुणार केवे कैबल्य कण टे आम पणत कानी में पड़ जावाक आम सब आशायी होचु आ भक्त ठाकुर भी से कौन केवे आउ का देखा चेष्टा कर सब बड़े था भक्तर हृदय बेले बेले एमती हुए षाठी पौटी अन्न तक रुचेनि जे से चाह बसती दासिया बौरी दासिया बाउरीर नड़ियाटे जिते भक्त टीए अधीर हो जाए अभिमान करे जमीक बलराम दास अभिमान करते जिते बड़े सिगुंटीचा दिन रथर तड़ी से बात मैंने से अभिमान करते जाकि मुहाण में नदी समुद्र मुहाणर बाली को भिजे भिजे लुहरे से गढ़ीदे बालीरथ एवं से ही बालीरथ से प्रभु विजय कले कारण तगर बलराम दास कहते जीवी ना कालिया तो रथ जात्रा को देखी केमी रथ चलू आग को से रथ चलानी रथ घुंचलानी से तो निदा दारू सी कौन रथ चल से इच्छा न कले से परम पुरुषोत्तम जदि इच्छा न करती रथ टिके भी गढ़ी पार्बनी कारण से हूँ लीला पुरुषोत्तम से हूँ मर्यादा पुरुषोत्तम एवं वर्तमान कलिजुगर से पुरुषोत्तम भाव में पुरुषोत्तम क्षेत्र में आविर्भाव होती तेणु से पुणी जा बालीरथ में उभा हेले एवं बलराम दास भक्त बलराम दास अभिमान आखि लुह पोचिदेले जोबले बलराम दास गले सी ठेलिले रथ को तापर रथ आगे चलला सेमती जिते बड़े सी कौन था सामगान न था से मंत्र गान न था तंत्र गान न था संजीवनी मंत्र गान न था सी कितु था भक्त सालबेगंकर आहे नील शैल प्रबल मत्त बारण मो आरत नलिनी बन को कर दलन कारण से जो गीत से लिखी से जो जणाण लिखी से प्रभु विगड़ित तो हो जाते द्रवीभूत तो हो जाते जिते बड़े सालबेग कहले वृंदावन को जाते सालबेग जिते बड़े आसिले से देखिले आ शरीर में बल ना कि समय मध्य ना मुझे पहुँची पारे से प्रभु को आकुल गाइले सतश पंचाश कोश चली नपारई मोह जीवा जाए नंदी घसती रही प्रभु भक्तर हृदय कथा बुझीपारे से अटकईदे रथ जाणी नहीं केते दिन केते मुहूर्त केते युग पर्यंत रहीगला जिते बड़े सालबेग से पूरी में पहुँचले से आंठे पड़े प्रभु पाखे प्रभु एत बड़ कथा मोपाई गल मोप तुम रथ अटकईदेल एमितिया प्रभु पुणी जिते बड़े मन हुए से सबु भक्त को सुंदर भाव में बंधु भाव में देखाती जमीती दे बंधु महांती को जब भोग होता से रत्न थाली परोसीदे षाठी पौटी भोग एवं खाइबा देते जिते बे बुभुक्ष गीत गोविंद अति प्रिय जिते बड़ सिंहार बेस से था पुष्प बेस होती
ସ୍ଥାନ ପ୍ରଭୁ ହେଉଛନ୍ତି ପୁଷ୍ପ ପ୍ରିୟ, ଶୃଙ୍ଗାର ପ୍ରିୟ, ବେଶ ପ୍ରିୟ, ପୋଷାକ ପ୍ରିୟ। ଯେତେବେଳେ ସେ ବଡ଼ ସିଂହାର ବେଶରେ ଥାଆନ୍ତି ସେତେବେଳେ ସେ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ ଶୁଣିବାକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି ଏବଂ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦକୁ ଖଣ୍ଡୁଆ ପାଟରେ ନିହିତ କରି ବା ବୁଣି କରି ତାକୁ ପିନ୍ଧିବା ହେଉଛି ଏକ ସୁନ୍ଦର ନାନ୍ଦନିକତା। ଗୋଟିଏ ଗୀତକୁ କିଏ ବସ୍ତ୍ରରେ ପରିଧାନ କରିପାରେ, ସେତିକି ଗୀତକୁ ସେ ଭଲ ନ ପାଉଥିଲେ। ତେଣୁ ସେ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦକୁ ଏତେ ଭଲ ପାଆନ୍ତି, ତା ଲଳିତ ସ୍ୱରରେ ଏତେ ମୁଗ୍ଧ ହୁଅନ୍ତି। ସେଇଥିପାଇଁ କବିମାନେ ଗାଇଛନ୍ତି, ଭାବକୁ ରୂପରେ ରୂପକୁ ଭାବରେ ପାଇବାର ଏକି ଆନନ୍ଦ, ଭାବିପାରେନି ମୁଁ ଦେହ ମୋର ଅବା ପଦପଦ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ। ସତରେ ସେଇଠି ସେଇ ପଦପଦ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦରେ ସେ ଯେମିତି ତରଳି ଯାଆନ୍ତି, ସେଇ ଭକ୍ତ ବତ୍ସଳ ପ୍ରଭୁ, ସେଇ ଭକ୍ତବନ୍ଧୁ, ତାଙ୍କର କପଟ ମାୟାକୁ କିଏ ଜାଣିବ। ସେଇଥିପାଇଁ ତ ସେ ଲୀଳାମୟ, ସେ ଇଚ୍ଛାମୟ, ସେ ଇଚ୍ଛାରେ ତାଙ୍କର ଯାହା ଯାହା ମନକୁ ପାଏ ତା କରନ୍ତି, ଇଚ୍ଛାରେ ତାଙ୍କର ଯାହା ଥାଏ। କାରଣ ଏମିତି ସେ ଲୀଳାମୟ, ଏମିତି ଇଚ୍ଛାମୟ, ତାଙ୍କରି ଲୀଳାରେ ଏ ଜଗତ ଚାଲୁଛି।